हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अवनी ब्लॉग्स। हम यहाँ पे अजवाइन का पानी बनाएंगे। अजवाइन जो होता है बेसिकली ये बहुत ही हेल्पफुल होता है बेबी के डाइजेशन के लिए। प्लस अभी सर्दी है, अभी ठंड का टाइम है, तो इसमें बेबी को थोड़ा सा गर्म रखने के लिए, उसके बॉडी को गर्म रखने के लिए अजवाइन जो है इसका हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको 1 कप पानी लेना है, प्लस उसमें हाफ चम्मच अजवाइन ऐड करना है। और इस अजवाइन को ऐड करने के संग आपको थोड़ा सा गुड़ ऐड करना है। गुड़ हमने इस यहाँ पे इसलिए ऐड किया है बिकॉज़ अगर हम इसमें नमक ऐड करते हैं तो बेबी को ये थोड़ा सा कड़वा लगेगा ये पानी, और वो उसको पी नहीं पाएगा। सो गुड़ जो है ये भी इसमें बहुत हेल्प करता है बेबी के बॉडी को गर्म रखने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी आपको इन तीनों चीज़ों को ऐड करके इसको बॉईल करना है तब तक जब तक अजवाइन जो है ये कम्प्लीटली वाटर में डिज़ोल्व ना हो जाए। आफ्टर 2 to 3 मिनट्स आप देखेंगे कि इसका जो कलर है वो भी चेंज हो गया है वाटर का। और उसके बाद आप इसको थोड़ी और देर बॉईल होने दें। अब आप इसको ठंडा कर लें, इसे हल्का गर्म ही रहने दें। और हल्का गर्म ही रहेगा ये तभी अपने बेबी को इसे आप पिला सकते हैं। अगर वो 2 साल से ऊपर का बच्चा है तो आप उसको 1 कप कंप्लीट अजवाइन का पानी पिला सकते हैं। इससे आप देखेंगे, इसको पीने के बाद आप देखेंगे अगर आपके बेबी को गैस की कोई प्रॉब्लम है या फिर उसके पेट में कहीं पेन है या प्रॉपर वो खा पी नहीं रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो है तुरंत ही आपकी शॉर्ट आउट हो जाएगी।